हेलो गाइस, तो मैं एक और नया वीडियो लेकर आ चुका हूँ। तो ये किस तरह का डायनासोरस है भाई? अच्छा अच्छा। हेलो गाइस, तो मैं वीडियो को स्टार्ट करता हूँ। तो आज मैं बताने वाला हूँ जो जानवर विलुप्ति के कगार पर हैं। तो उसमें उनमें से एक और शामिल है जिसका नाम ब्लैक डायनासोरस है। तो ये इसको बचाने की पूरी कोशिश की जा रही है। अगर मुझे भी मौका मिले कोई बचाने के तो मैं भी बचा लूँ, लेकिन बहुत कम है इसकी प्रजातियाँ। दूसरा, अरे गोल्डन टॉड, वाओ कितना अच्छा है। ये भी विलुप्ति के कगार पर है, इतना खूबसूरत जीव। थर्ड है ब्लू मकाओ, वाओ कितना क्यूट है। स्वीट क्वीट, क्यूट स्वीट। और वाओ कितना अच्छा है। और एक और, इसका नाम डोडो है। ये 40 सेंटीमीटर या 12 इंच का पाया जाता है। ये सब मैंने आपको बता दिया। एंड एक और मैं बताना चाहता हूँ कि सरकार प्रोजेक्ट टाइगर को लॉन्च करके बहुत अच्छा किया। टाइगर को सेव किया जा रहा है। एंड ये सब जो प्रजातियां विलुप्त हो रही हैं उनके बारे में सब रिकॉर्ड है एक बुक में जिसका नाम रेड डाटा बुक है। एंड हमारे इंडिया में 514 वाइल्ड लाइफ सेंचुरी हैं और 166 नेशनल पार्क्स एंड 18 बायोस्फीयर रिजर्व्स पूरी बचाने की कोशिश की जा रही है। और ये तो बहुत कम है। अभी आपको पता है कि 99% विलुप्त हो चुके हैं जानवर, जीव जंतु, और हमें भी 1% देख रहे हैं। मतलब कि भी 99% विलुप्त हो चुके हैं। तो वीडियो कैसा लगा, सब्सक्राइब करें, लाइक करें, बाय बाय।